ये जो इसकी जो पहाड़ है ना, ये बड़ा सख्त पहाड़ है, सख्त। अस्सलाम। ये जो अस्सलाम, ये बिल्कुल सख्त पहाड़ है। ये देख जी सर, सर पहुँचे, हम आपके पीछे पीछे हैं। ये देखे इनको, देख कितनी एहतियात से गाड़ियाँ जा रही हैं यहाँ से। ये देखो, अब एक गाड़ी थोड़ी सी वो थोड़ी ऐसा होगी, फिर उधर की जो गाड़ियाँ हैं वो आएंगी। ज़ाहिर सी बात है कि रोड जो है ना, ये सिंगल रोड है, अभी डबल तो हुआ नहीं है। अगर डबल होता तो फिर चलो गाड़ी को जाते हुए थोड़ी आसानी होती। ये देखें, मतलब यह है कि यहाँ का वीआईपी मज़ा आता है। मतलब रोड पे चलते हुए ना, जब हम यहाँ पे रुके हैं ना, तो हम थोड़ी देर के स्टे करा तो हमें बड़ा मज़ा आया। आप भी इंजॉय कर रहे होंगे, मुझे लगता है कि आप लोगों का जब दिल करे आप इधर आ सकते हैं और इंजॉय कर सकते हैं। ठीक है, इतना ख़र्चा नहीं है। अगर इतना ख़र्चा भी होता तो बंदा ज़्यादा सफ़र ना करता। इतना ख़र्चा नहीं है, नॉर्मल ख़र्चा है, वो बंदा ख़ुद भी अफोर्ड कर सकता है अल्हम्दुलिल्लाह। यानी कि मकसद है कि इंजॉय करें। अब पाकिस्तान हमारा प्यारा पाकिस्तान है, जब इसमें हम रहेंगे, घूमेंगे फिरेंगे, इंजॉय करेंगे। बगैर रोड, ये जो इसकी जो पहाड़ है ना, ये बड़ा सख्त पहाड़ है, सख्त। अस्सलाम। ये जो अस्सलाम, ये बिल्कुल सख्त पहाड़ है। ये देखें, ये देखें, अब जो है ना गाड़ियाँ यहाँ से गुजर के जाती हैं और बड़ा खूबसूरत नज़ारा पेश करती हैं। कैसे मौसम माशाल्लाह बहुत खूबसूरत मौसम है। तो इसकी जो माशाल्लाह, पापा जी पेशाब आ रहा है। अभी तक हमारा तकरीबन डेढ़ घंटे का हमारा सफ़र रह चुका है। वो भी इंशाल्लाह कट ही जाएगा। हाँ पापा, ये देखें, हाँ, मज़ा आया? कैसा लगा आपको? अच्छा, कैसा लगा आपको? अच्छा लगा? चलो सही है। ये देखें ना, कितने बड़े स्टाइल से जा रहे हैं लोग, क्या बात है। ये देखें, यहाँ से भी देख गाड़ियाँ कैसे गुजर गुजर के जा रही हैं।
ये जापान में जो रोड बनाया था बहुत खूबसूरत रोड बनाया, बहुत ही खूबसूरत। अभी बारिश भी आ चुकी है, आस्ते आस्ते शुरू हो चुकी है बारिश। मज़ा आ रहा है। हाँ बारिश जब शिद्दत हो चुकी है, बारिश जो है ये देखिए माशाल्लाह जो है ना, ये बहुत अच्छा नज़ारा पेश किया जा रहा है। ये देखिए आप देख सकते हैं, ये जो है ना जापान वालों ने बनाया था ये रोड, ठीक है। तो अभी हम जो है ना बुलंदी पे जा रहे हैं। आप ये देख सकते हैं गाड़ियों का कैसे कितना खूबसूरत नज़ारा है। ये देखिए यूँ लगता है जैसे हम किसी और ममालिक में आए हुए हैं। पाकिस्तान का ये ऐसा इलाका है, ये बलूचिस्तान है, यानी कि कोह सुलेमान की पहाड़ी का एरिया। ये सारे पिकनिक पॉइंट हैं। यार आप लोगों को लगता है कि ये पाकिस्तान है? हाँ माशाल्लाह यार, यकीन मानो मुझे तो नहीं लगता ये पाकिस्तान है। ये इनके बुलंदो बाला जो है ना, इसकी ये जो पहाड़ है माशाल्लाह, ये देखिए कितनी बुलंदी पे है। ये देखिए आवाम सारी घूमने के लिए आई हुई है, पिकनिक मनाने के लिए आज, क्योंकि जुमे का दिन है। आप देखें ये तो पहाड़ देखिए ऊपर, ये हमारे बिल्कुल बुलंदी पे पहाड़ है। ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए। यहाँ से जो है ना ये गाड़ियाँ जा रही हैं, यहाँ से तकरीबन कोई मुल्तान निकल जाएगी, कोई निकल जाएगी यहाँ से, यानी कि साहिवाल, लाहौर, क्वेटा, सॉरी क्वेटा से तो वैसे यहाँ से क्वेटा से जा रही हैं। ये लोरालाई, खानोज़ई, कुचलाक, ये वो रोड है, ठीक है ना। यहाँ से अपना क्वेटा वगैरह गाड़े जाते हैं इस रोड से, यानी कि यहाँ से जो है ना ये क्वेटा का रोड है, ये वाला जहाँ से गाड़ी आ रही हैं। अगर यहाँ की बात करें, ये हमारे जो है ये नीचे की साइड पे उतर या नीचे आ जाता है देरा गाजी खान, ठीक है ना, सखी सरवर। उसके बाद ये आगे निकल जाता है ये सीधा, यानी कि मुल्तान वाली साइड पे, लाहौर, फैसलाबाद, सरगोदा, झंग, इस साइड इस्लामाबाद वाली साइड पे ये वाला रोड। ये नीचे जो है ना गाड़ियाँ थोड़ा स्टे करते हैं, आप नीचे देख सकते हैं। ये देखें यहाँ पे जो है ना गाड़ियाँ वगैरह स्टे कर रही हैं। ये माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत जगह है। ये देखें ये देखिए, ये माशाल्लाह ये फूड मंडरू का खूबसूरत रोड है। ये देखें, इसी को कोई वादी का नाम भी दिया जाता है, वादी। ये देखें माशाल्लाह बहुत खूबसूरत नज़ारा है। ये देखें जी सर, सर पहुँचे, हम आपके पीछे पीछे हैं। ये देखें अभी ऊपर जा रहे हैं। ये माशाल्लाह बहुत खूबसूरत एरिया है। ये मिनी मरी है।
अभी चलते हैं हम आगे, आगे जाकर देखते हैं आगे क्या है।